नमस्कार दोस्तों। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा, ये मैंने कैलीपर पिन जो रहती है ये और ये, इस पर मैंने ग्रीसिंग करवाई थी क्योंकि कुछ आवाज़ आ रही थी, खड़खड़ खड़खड़ करके आवाज़। और ये वैगन आर में सामान्य बात है क्योंकि कैलीपर पिन मैंने बहुत बार चेंज करवाई, लेकिन होता क्या है कि कैलीपर पिन जिस गड्ढे में जाती है वो गड्ढा चौड़ा हो जाता है झटके होने के कारण। और उसका मुख्य कारण ये रहता है कि हम कार ख़रीदने के बाद लगभग हर 6 महीने में या 1 साल में एक बार कम से कम कैलीपर पिन की ग्रीसिंग, वो भी स्टैंडर्ड ग्रीस के द्वारा की जाना ज़रूरी है। चलिए देखते हैं। अब मैंने क्या किया है, कैलीपर पिन तो बहुत बार चेंज कर चुका हूँ, तो अब मैंने ये कैलीपर कैरियर लिया जिसमें कैलीपर लगे रहता है। ये देखिए, ये TVS का है और देख रहे होंगे ये लगभग 865 MRP और मुझे 800 रुपये में मिला है ये। ठीक है, तो इसे खोल के थोड़ा दिखाता हूँ मैं आपको कैसा रहता है ये है कैलीपर। ये देखिए, ये कैलीपर पिन है 2 ठोक, जो ये लगी हुई है यहाँ पे, देखिए ये लगी हुई है, ये और ये। ठीक है, तो बेसिकली हम जो चेंज करेंगे, हम ये जो रहता है हिस्सा, ये देखिए ये पूरा हिस्सा जिसमें कैलीपर लगा हुआ है, और वैसे ही ये हिस्सा जो जिसमें कैलीपर लगा हुआ है उसे हम चेंज करेंगे। ठीक है, और चलिए देखते हैं। अच्छा, इसे खोलना कैसे है, तो ये 12 नंबर का रिंग पाना आप लीजिए और ये 2 जो स्क्रू है उसे आप खोल दीजिए। मैंने थोड़ा सा ढीला करके पहले ही रख दिया है। और ये जब दोनों स्क्रू आप खोलेंगे, हाँ, तो ये दोनों स्क्रू मैंने निकाल लिए हैं, ये स्क्रू। अब इसको हम निकालेंगे। बहुत सावधानी से इसे निकालना है। और उसके पहले ये देखिए, मैंने एक ये तार लेके रख लिया है, क्योंकि इसे हम ऐसे लटका के रख देंगे ताकि ये तार पे टेंशन ना पड़े, क्योंकि ये तार पे टेंशन पड़ा, ये जो हमारा जुड़ा रहता है, चूँकि पावर ब्रेक रहता है तो उसमें लॉस हो सकता है। तो ये हम इस पर फंसा देते हैं। यहाँ पर देखिए कैसे भी आपको फंसा देना है। ये मैंने फंसा दिया है, ये यहाँ पे अलग अलग कर दिया उसको। ठीक है, तो अब देखिए, अब मैं बताना चाहूँगा, हमने कैलीपर, ये कैलीपर पिन है, देखिए ये कैलीपर पिन रहती है और ये जब इसमें जाती है, देखिए ये जो थोड़ा चाला नज़दीक करो, थोड़ा ये हिल रही थोड़ी, और इसकी ही आवाज़ बहुत ज़ोरदार आवाज़ आती है जनरेट होके। जब हमारी गाड़ी चलते रहती है या हम ब्रेक लगाते हैं तो ये कैलीपर पिन आगे पीछे होते रहती है, और इसमें यदि चाल आ जाए ये टकराता है और इस टकराने के थ्रू बहुत बेकार साउंड जनरेट होता है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, ये जो कैलीपर कैरियर है, ये देखिए, फिर से दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये हम चेंज करने वाले हैं। कैलीपर पिन जिसमें ऑलरेडी लगी हुई है। अब क्यों चेंज कर रहे हैं, क्योंकि हम कैलीपर पिन बहुत बार चेंज करवाए, लेकिन अब क्या हो गया, इसका जो ये गड्ढा है, ये यहाँ पे, ये देखिए ये जो गड्ढा है ये बड़ा हो चुका है। तो इसलिए हम कितनी भी नई कैलीपर पिन भी लगवाएंगे तो ये चाल जो दिख रहा है आपको, ये देखिए ये चाल जो है ये रहेगा ही रहेगा। ठीक है, तो हम इसलिए हम पूरा कैलीपर कैरियर चेंज कर रहे हैं। और ये TVS कंपनी का है, जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स बता रहे हैं। ठीक है, ये देखिए, इसके साथ उन्होंने हमें पट्टी भी दी है, जो साइड में पट्टी लगती है ये वाली, वो भी दी है। पर पिन असेंबली हमने निकाल के यहाँ रख दी है। अब हमें कैलीपर कैरियर हटाने के लिए, निकालने के लिए ये 2 नट खोलने पड़ेंगे। देखिए ये एक नट है और ये एक नट है, ये एक नट और ये एक नट है, और ये 17 नंबर के रिंग पाने से हम खोलेंगे। ये नीचे का नट मैंने निकाल लिया है, अब इसे भी निकाल लेता हूँ। ये अभी हमारा ये देखिए कैलीपर कैरियर जिसके साथ ब्रेक पैड भी लगे रहते हैं, ये निकल गए। ये देखिए, ये ब्रेक शू हम निकाल कर अलग रख देते हैं। ये ब्रेक शू हमने निकाल दिया। अब ये देखिए, ये पुराना है और ये नया है। ठीक है, अब हम इसको यहाँ पे लगाएंगे।
ये इस ग्रिल के साथ हमें ये पिन भी मिली है, देखिए जो पिन लगे रहते हैं ना जिसमें ब्रेक शू वगैरह अटके रहता है, ये लगी लगाई हमको मिली है। ये देखिए 2 पिन मिली है और कैलिपर पिन के 2 नट भी नए मिले हैं। ठीक है, तो हम इसको लगा लेते हैं। देखिए हमने क्लिप लगा ली, दोनों क्लिप लगा ली है जिस पर ब्रेक शू लटके रहता है। अब हम इसको ऐसे ही लगा देंगे, ऐसे ही। ठीक है, पॉज करते हैं। अब एक कैलिपर पिन हम लगाएंगे। ये देखिए ये नट हमने यहाँ पे लगा दिया है, ये कैलिपर पिन लग गई है। अब ये नट जो है प्रॉपर यहाँ पे हम लगा देंगे। हाँ, ये एक नट हमने लगा दिया है। अब ये दूसरा नट भी हम लगाएंगे। अब लगे हम ना ब्रेक शू को भी साफ़ कर लेते हैं अपने। अब खुले ही हैं तो ये इसके बीच का जो रहता है कार्बन वो निकलना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए कितना कार्बन निकल रहा है। हाँ, ये ब्रेक शू साफ़ करके हमने एक लगा दिया, एक और लगा देते हैं। बहुत आसान है। ये देखिए आप बीच बीच में ब्रेक शू भी साफ़ करते रहिए। ये मैंने लगाया और इसको इधर से थोड़ा सा ऊपर करके, क्लिप को हल्का सा ऊपर करके ये हमने लगा दिया ब्रेक शू। ठीक है, ये लगा दिया। अब अरे कैरियर ग्रिल भी आपने लगा दी, ब्रेक शू भी लगा दिए साफ़ करके। अब हम ये जो है इसका असेंबली है इसकी, इसको लगा देंगे। तो ये तार से हम निकाल लेते हैं वापस यहाँ से। ये इसलिए बांधी थी मैंने कि झटके से गिर ना जाए। मान लीजिए इसको लटका के रखते हैं, ये बहुत बड़ा खर्चा फिर आ जाएगा अगर ये तार वार पाइप अगर ये टूट गया तो। ठीक है, तो इसको भी थोड़ा सा साफ़ कर लेते हैं हम, बहुत कार्बन जम गया इसमें। अब ये ब्रेक असेंबली हम लगाएंगे। इसको थोड़ा सा दबाना है आपको। ये देखिए लग गया। वैसे ही इधर का कैलिपर पिन को दबाना है और ये भी लग गया। ठीक, बस अब जो हमने नट निकाले हैं वो तो नहीं लगाएंगे, हमको ये नए नट मिले इसको हम लगाएंगे। हाँ, ये देखिए हमने ये कैलिपर पिन दोनों लगा दी है और ये ब्रेक असेंबली भी लगा दी। अब ये हो गया। अब जो खड़खड़ की आवाज़ है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। अगर इसके बाद भी आती है मान लीजिए, लेकिन यहाँ से नहीं आएगी, तो हो सकता है लोअर आर्म वगैरह की प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन मेरे गाड़ी में लोअर आर्म भी चेंज हो चुका है। तो दोस्तों कुल मिलाकर बात ये है कि 3 बातें मैं कहना चाहूँगा कि आप जब भी वैगन आर या अन्य कोई भी गाड़ी खरीदते हैं, खासकर वैगन आर, तो बीच बीच में ये कैलिपर पिन में जो ऑथेंटिक ग्रीस रहता है, सिंथेटिक ग्रीस रहता है, हाई टेम्परेचर ग्रीस बोलते हैं उसको अवश्य ही लुब्रिकेंट करवाइए। नहीं तो क्या होता है ये देखिए मैं आपको अब बता रहा हूँ। और ये देखिए ये कैलिपर पिन यहाँ फंसती है, ये देखिए कितना गैप आ चुका है। तो हम क्या करते हैं कैलिपर पिन चेंज करवा लेते हैं, लेकिन ग्रीसिंग का ध्यान नहीं रखते, तो टकराते टकराते ये इसका जो गैप है ये ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, तो इसलिए हमको ये कैरियर पूरा ही चेंज करना पड़ा, कैलिपर पिन कैरियर ही चेंज करना पड़ा। दूसरा एक तरीका और था कि मैं लेथ मशीन वाले के पास जाता और इस छेद को या इस पिन को थोड़ा टाइट करवा लेता। वो भी एक तरीका है, 300-400 लग जाते हैं एक इसके लिए। लेकिन मैं बोला 300-400 लग रहे हैं और ये मुझे 800 रुपये में पड़ा है, तो क्यों ना नया ही लिया जाए। वैसे भी मैं अपनी कार अब सर्विस सेंटर में कभी नहीं देता, ऑथराइज सर्विस सेंटर में तो भूल के नहीं देता, क्योंकि उनका लेबर चार्ज ही इतना अधिक हो जाता है और वो क्वालिटी नहीं मिल पाती। तो अपनी गाड़ी से प्यार करिए
और उसकी केयर करिए, उसके छोटे मोटे चीज़ों को आप भी जानिए ताकि आप भी घर में उसे कर सकें। थैंक यू वेरी मच। और प्लीज़ सब्सक्राइब करिए इस चैनल को और शेयर भी कीजिए, और आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन ताकि आपको प्राप्त हो पाए, बेल आइकॉन भी दबाइए। थैंक यू।